हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ एक मिनी ट्राइपॉड का। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले इसको ओपन करके देख लेते हैं। इसे मैंने अमेजन से लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं amazon.in लिखा हुआ है। थोड़ा हार्ड है। चलिए, ये खुल गया। अब इसको देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे एक मिला है यूनटेंग का मिनी ट्राइपॉड। कुछ इस तरह का दिखता है, आपको पिक्चर्स में दिख रहा है। इसमें आप कैमरा को अटैच कर सकते हैं। यूनटेंग का है YT228। और आप यहाँ पर जैसा कि पिक्चर्स में दिखाया गया है, इसमें आप मोबाइल भी अटैच कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट इसको खोल के देख लेते हैं कि कैसा दिखता है, इसको कैसे आप सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर इसको ओपन करने का दिया गया है। चलिए देख लेते हैं क्या है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर आपको कुछ इस तरह का एक मिनी ट्राइपॉड मिलेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इतना बड़ा आपको एक मिनी ट्राइपॉड मिलेगा। और आप यहाँ पर नीचे की तरफ जैसा कि देख सकते हैं, कुछ ऑरेंज कलर का रबर ग्रिप दिया गया है। इसको आप ज़मीन में रखेंगे तो ये आपको एक अच्छा ग्रिप देगा, ठीक है, चाहे आप जहाँ भी रखिएगा इसको। और इस तरह का इसका कुछ लुक है। और यहाँ पर एक माउंट दिया गया है, मोबाइल माउंट। इसमें आप मोबाइल को अटैच कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसको खोल के दिखला देता हूँ। इसी तरह अटैच आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह का एक मोबाइल को माउंट करने का यहाँ पर दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसका नोजल दिया गया है। आप इसको इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स ये है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको आप 360 डिग्री में रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर राइट साइड में करिएगा तो अनलॉक होगा और लेफ़्ट साइड में ये लॉक है, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा राइट साइड में करता हूँ। इसको राइट साइड मैंने किया, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रोटेट हो रहा है, ठीक है। आप इसको जिस भी एंगल में रखना चाहते हैं रख सकते हैं। ये रोटेट हो रहा है, देखिए, ये देख लीजिए फ्रेंड्स। इस तरह से आप अपने इसको रोटेट कर सकते हैं। ये मुझे amazon.in पे मिल गया। ये एक सस्ता मिनी ट्राइपॉड है। अगर आप मार्केट में लेने जाइएगा तो इसका महंगा वर्जन आता है। इसको आप 400 रुपये में ख़रीद सकते हैं amazon.in से। मैं इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। तो इस तरह का कुछ दिखता है ये मिनी ट्राइपॉड। और इसको आप इस तरीके से अटैच कर सकते हैं। अटैच करके दिखा देता हूँ मैं आपको। इस तरह से आप अटैच करके, और ये देखिए फ्रेंड, इसको आप इस तरीके से खोल के अपना एक खुद का मोबाइल रिकॉर्डिंग स्टैंड बना सकते हैं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप अपना मोबाइल अटैच करके अपने वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये नए यूट्यूबर्स के लिए है।
जिनके पास ज़्यादा बजट नहीं है, ये एक बजट मिनी ट्राइपॉड है। इसके लिए सिर्फ आपको 400 रुपये देना पड़ते हैं। मैं आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको खरीद सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर इसका एक इनवॉइस है मेरे पास, ये मुझे आज ही मिला है। आप यहाँ पर जैसा कि फ्रेंड्स देख सकते हैं, टोटल अमाउंट 399, ठीक है। मैंने इसको ऑर्डर किया था 11 तारीख को और ये मुझे आज मिला है। तो इस तरह से आप एक बजट मिनी ट्राइपॉड स्टैंड खरीद सकते हैं अपने वीडियोस को रिकॉर्ड करने के लिए। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जल्दी से जल्दी इस मिनी ट्राइपॉड को खरीद लीजिए और अपना भी वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड करके यूट्यूब पर अपलोड करिए। आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।